क्या आप भी अपने वीडियो के लिए कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट ढूंढ रहे हो और आपको पता ही नहीं कि कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट कहाँ पे मिलते हैं? आपको करना क्या है, आपको अपने गूगल के सर्च URL पर चल जाना है। यहाँ पे आपको सर्च करना है एलाइट प्रीटेस्ट। आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, इस पे आपको टैप करना है। ऐसे आपको टैप कर देना है। यहाँ से फर्स्ट वाले वेबसाइट का आपको ओपन कर लेना है। थोड़ा टाइम ले रहा है ओपन होने में, तो देख सकते हैं वो क्या है। यहाँ पे आपको ऐसे इमेजेस क्रिएट कर सकते हो AI से। इतने डेंजरस इमेजेस देख सकते हैं, कितने एकदम मस्त लग रहे हैं इमेजेस एकदम AI से। देखिए ऐसे इमेजेस भी आप क्रिएट कर सकते हो और ऐसे भी कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, आपको साउंड इफेक्ट चाहिए। थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है, थोड़ा स्क्रॉल करना है, यहाँ आना है, यहाँ पे सर्च करना है साउंड इफेक्ट, यहाँ से सर्च कर देना है। देख सकते हैं 100+ साउंड इफेक्ट्स आपको मिल चुके हैं। यहाँ से आपको इस पे आपको टैप करना है और थोड़ा स्क्रॉल करना है। यहाँ से आपको देख सकते हैं डाउनलोड का ऑप्शन मिल रहा होगा, मिलेगा। यहाँ से आपको क्या करना है, डाउनलोड कर लेना है। यहाँ से भी हो जाएगा। तो ऐसे ही वीडियोस के लिए मेरे वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।